आखिरी साल का दिन है, मैं आपको बहुत ज़बरदस्त और अच्छा एक आपको तोहफ़ा देने वाला हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छा प्यारा तोहफ़ा है ये, आज तक ये किसी ने नहीं देगा। ये मैं चैलेंज करता हूँ, ये मेरा वादा है अगर आपको इस रेट पर कोई देगा तो। इसमें मेरे दोस्त जो चीज़ आ रही है ना, बकरियाँ जो VIP है, इनमें पहला सुबह दूसरा सुबह कोई इसमें बूढ़ी बकरी नहीं है, सब की सब नौजवान और यंग बकरियाँ एक से बढ़कर रह गए मेरे दोस्त। तमाम क्वालिटी के हमारे पास जानवर होते हैं। अगर जानवर लेने हैं ना, आपको बिस्मिल्लाह को फार्म पे आएँ। आपको अगर किसी और फार्म से लेते हैं ना, आपको 3000 4000 बिस्मिल्लाह को फार्म पे आपको सस्ता जानवर मिलेगा मेरे दोस्त। अगर आप डेरा गाजी खां में आते हैं ना, आप बिस्मिल्लाह गोट फार्म का लाजम विजिट किया करें कि और फार्म वाला जो आप जो रेट दे रहे हैं ना, उससे हम 3000 4000 सस्ता रेट आपको देंगे। आपकी फरमाइश की चीज़ होगी, आपकी पसंद की चीज़ होगी, जो पसंद करेंगे ना मेरे दोस्त, आपको 2-3 हज़ार मैं बार बार आपको कह रहा हूँ, आपको सस्ता रेट मिलेगा। ऐसा कोई नहीं करेगा मेरे दोस्त। अगर ऑफर वाले जानवर लेना है, सस्ते मुनासिब जानवर लेना है, सिर्फ बिस्मिल्लाह गोट फार्म पर रब्ता करें। बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आपको ऐसी चीज़ मिलेगी आपको वरना कहीं पे नहीं मिलेगी। इनका जो रेट मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल मुनासिब। मैं सिर्फ आपको एक तोहफ़ा दे रहा हूँ। ये तोहफ़ा जो मेरा दोस्त पहले कॉल करेगा ना, मैं उसको ये तोहफ़ा दे दूँगा। चीज़ आपके सामने मैं चरांद करा के दिखा रहा हूँ मेरे दोस्त। इनका मज़े की बात ये, ख़र्चा कोई भी नहीं है। बर्बरी टाटी बकरी का ख़र्चा कोई भी नहीं है। आप इनको ईजी तौर आप इनको पाल सकते हैं। अगर आप इसी तरह की चरांद है मेरे दोस्त, आप बेफिक्र होकर आप चरांद भी पालें, थोड़ी बहुत से भी पालें, आप बेफिक्र होकर। पर मैं तो बार बार दोस्तों को रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर नए काम करना है, बिज़नेस करना चाहते हैं, आप इसी तरह की बकरियाँ रखें, आपको बहुत इजाफा होगा, बहुत ही ज़्यादा इजाफा फ़ायदा होगा। मतलब इसमें जो ज़्यादा तादाद जो आ रही है ना वो है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गाजी खां से। सबसे पहले मैं अपने भाइयों का, दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे दोस्त, मेरे भाई मेरी वीडियो और दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्त, मैं आपको एक बहुत ज़बरदस्त और अच्छी लाट में आपको दिखा रहा हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त VIP आउट क्लास लाट में आपको दिखा रहा हूँ। एक मैं आपको साल का आखिरी दिन है, मैं आपको ना एक ऑफ़र देने वाला हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त, आपकी सोच से भी ज़्यादा मुनासिब ऑफ़र देने वाला हूँ। आज तक ये आपको ऑफ़र किसी ने दी होगी, हमने भी नहीं दी ये आज तक ऑफ़र। ये मैं खुशी में आपको एक गिफ्ट देना चाहता हूँ। ये आप अगर जो मेरा दोस्त पहले मुझे कॉल करके ये वही गिफ्ट लेके जाएगा। ये गिफ्ट बहुत ही ज़बरदस्त अच्छा गिफ्ट मैं आपको एक दे रहा हूँ। ये मैं अपनी तरफ से बहुत मुनासिब अच्छा गिफ्ट दे रहा हूँ। आप वीडियो को पूरा देखना, रेट मेरा सुनना बिल्कुल मुनासिब, आपकी सोच से भी ज़्यादा मुनासिब। अगर आपने हमारा सबसे पहले यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप हमारा यूट्यूब चैनल लाजम सब्सक्राइब करें, 7 घंटे को प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ मेरे दोस्त। और टोटल जो लाट में जानवर आ रहे हैं ना, ये टोटल जो है ना 25 है। एक इसमें बकरा है, ये वाला बकरा, बाकी तमाम की तमाम बकरियाँ। ज़्यादा जो इसमें नस्ल आ रही है ना वाइट में आ रही है, बाकी कम जो है ना वो प्रिंट वाली आ रहे हैं। चीज़ एक से बढ़कर एक वीडियो को छोड़ानी है इंशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त अच्छी ऑफ़र आपको देने वाला हूँ। आप पूरा नेट घूम लें, आपको एक ऐसी ऑफ़र नहीं मिलेगी, कभी नहीं दी होगी आपको ऐसी ऑफ़र। अगर जान प्रेगनेंट हैं, ज़्यादा जो इसमें आ रही है ना प्रेगनेंट है, इसमें मेरे दोस्त बहुत ही ज़बरदस्त अच्छी क्वालिटी वाले। लोकेशन मेरे डेरा गाजी खान, जामपुर रोड, पुलशेरा, बिस्मिल्लाह गोट फार्म। ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल और व्हाट्सअप करें, हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें मेरे दोस्त। अगर लाट के हिसाब से लेते हैं ना, मैं आपको एक तोहफ़ा देने वाला हूँ, रेट आपकी सोच से ज़्यादा मुनासिब होगा। अगर जो मतलब है आप 30,000 की चीज़ होगी ना, वो मैं आपको 26,000 की दे दूँगा, मुश्किल नहीं है मेरे दोस्त। आपको मैं यही रिक्वेस्ट करता हूँ, आप सीधा हमारे फार्म पे आएँ। ऊपर मेरे नंबर मौजूद है, स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, आप इन नंबर पर कॉल और व्हाट्सअप करें मेरे दोस्त। बहुत ही ज़बरदस्त तमाम कैटेगरी के हमारे पास जानवर होते हैं, हर नस्ल मेरे पास मौजूद होते हैं। जिस तरह के भी आप जानवर चाहते हैं ना, आपको उसी तरह के आपको जानवर मिलेंगे। मेरे जो चीज़ मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त दिखा रहा हूँ, इंशाल्लाह ये आपको दिल को लगेगी, आपको पसंद आएगी। ऑल पूरे पाकिस्तान में मेरे कारगर सर से मौजूद है, मैं कारगर करने के लिए तैयार हूँ। खुद आना चाहें अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम। आएँ, हमें खिदमत करने का मौका दे, खुद भी आ सकते हैं। अगर इससे अलावा किसी भी नस्ल के लिए जानवर चाहिए, 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे चाहिए, या मुंदरे चाहिए, या इससे बड़ी बकरियां चाहिए, तमाम क्वालिटी हमारे पास मौजूद है। जितना भी आपको
क्वालिटी के जानवर चाहिए आपको उतना क्वालिटी के आपको जानवर मिलेंगे मेरे दोस्त। और हर तरह के हमारे पास जानवर के ऑल पूरे पाकिस्तान मेरे कार्गो सर मौजूद है। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, हमारा सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस लाजमी करना होगा ताकि मज़ेदार वीडियो आपको मैं हर वक्त दिखाता रहूँ। चीज़ आपके सामने देखें मेरे दोस्त। काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट है यूसुफ भाई आप ना कोई ऐसी बकरियाँ की बर्बरी की दिखाएं, हमें कोई ऑफ़र भी दे, वो भी चरांद करा के दिखाएं मेरे दोस्त। आपकी हर फरमाइश मैं पूरी करता रहता हूँ, ये भी इंशाल्लाह आपकी फरमाइश होगी, ये मैं आपके पूरी कर रहा हूँ। और इंशाल्लाह ये भी लाट मेरी आपको पसंद है, लाट के लाट इंशाल्लाह मेरी तो उम्मीद है जो मैं आपको तोहफ़ा देने वाला हूँ, जो मेरा पहले दोस्त कॉल करेगा मैं उसी को ये तोहफ़ा दे दूँगा इंशाल्लाह। टोटल 25 है, एक इसमें मेल है, 24 जो है ना वो फीमेल है। चीज़ आपके सामने बहुत ही ज़बरदस्त है, अच्छी क्वालिटी वाले बर्बरी टर्डी यही चीज़ होती है मेरे दोस्त जो पूरे पाकिस्तान में और मशहूर है। और फार्मिंग के लिहाज से, बिज़नेस के लिहाज से ना ये बहुत ही ज़बरदस्त है। 3-3 4-4 बच्चे देने वाली बकरियां यही चीज़ होती है मेरे दोस्त। चीज़ को देखें अच्छी है। मैं आपको इनका रेट बताता हूँ, रेट मेरा होगा एक ही होगा, फाइनल ही होगा। इनका जो रेट है मेरे दोस्त वो सिर्फ होगा 20,500 20,500 के हिसाब से मैं आपको लाट के हिसाब से दूंगा। अगर इसमें मुख्तलिफ लेंगे उनका रेट अलग होगा, मुख्तलिफ होगा, एक नहीं होगा। ठीक है मेरे दोस्त। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, 7 घंटे को प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, हमें दिए इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।